दोस्तों, जब बात आती है समुद्र की तो हमेशा इंसानों के कान खड़े हो जाते हैं, क्योंकि समुद्र एक ऐसा रहस्य है जिसके बारे में विस्तार से आज तक कोई भी नहीं जान पाया। एक से एक बड़े धुरंधर और एक से एक बड़े खोजकर्ता भी आज तक पूरी तरीके से समुद्र को टटोल नहीं पाए, क्योंकि है कुछ ऐसी बात कि समुद्र हमारा इतना बड़ा और इतना विशाल काय है कि जिसका कोई जवाब नहीं है। और जब कोई ना कोई खोजकर्ता समुद्र में गोते लगाता है तो वह बाहर किसी न किसी मिस्ट्री को लेकर ही बाहर निकलता है, क्योंकि हमारे समुद्र में इतने ज़्यादा रहस्य छुपे हुए हैं जिसके बारे में जितनी बात की जाए उतनी कम है। और उन्हीं रहस्यों के बीच आज नंबर है द ब्लूप नामक एक समुद्री रहस्य का। साल 1997 हमेशा के तरीके इस बार भी अमेरिका की समुद्री रिसर्च एजेंसी नोवा, नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन, अपने आधुनिक तकनीकी के साथ समुद्र में एक बार फिर से साउथ पैसिफिक ओशन की ओर रिसर्च कर रही थी। और वह इस रिसर्च ऑपरेशन के दौरान कुछ दुर्लभ जीवों की आबादी को खोज रहे थे। और वह इस मिशन में समुद्र की काफ़ी गहराइयों में खोजबीन कर रहे थे। और उस दौरान उन्होंने समुद्र में एक बहुत ही रहस्यमयी आवाज़ को रिकॉर्ड कर लिया था। उसके बाद जब खोजकर्ता समुद्र से बाहर आए और उन्होंने उस आवाज़ को ध्यान से सुना, तो उसके बाद उनको यह पता चला कि वह आवाज़ अब तक की समुद्र से आई सबसे तेज और सबसे भयानक आवाज़ थी। वह आवाज़ इतनी ज़्यादा तेज थी कि उनके सेंसर्स ने भी उस आवाज़ को बहुत ही अच्छी तरीके से महसूस कर लिया था। उसके बाद उन्होंने उस साउंड को द ब्लूप नामक साउंड का दर्जा दे दिया। वैसे आप सभी पहले इस साउंड को सुनकर देखिए कि वह आवाज़ आखिर थी क्या। दोस्तों, ये अजीब सी रहस्यमयी आवाज़ सुनने के बाद रिसर्चर्स को भी यह पता चल गया था कि यह समुद्री आवाज़ कोई आम आवाज़ नहीं है, क्योंकि ऐसी आवाज़ तो दुनिया का सबसे बड़ा जीव ब्लू व्हेल भी नहीं निकाल सकता। और यह द ब्लूप साउंड तो ब्लू व्हेल की आवाज़ से 3 गुना ज़्यादा तेज आवाज़ थी। रिसर्चर्स के अनुसार यह बात भी सामने निकल के आई कि द ब्लूप साउंड के पीछे क्या पता कोई ऐसा बड़ा क्रिएचर मौजूद हो जो ब्लू व्हेल की तुलना में 3 गुना ज़्यादा बड़ा हो, और वही क्रिएचर इतनी अजीब और इतनी रहस्यमयी आवाज़ें निकाल रहा हो। और वह क्रिएचर इतना बड़ा हो सकता है कि क्या पता मानव जनजाति ने उतने बड़े क्रिएचर के धरती पर मौजूद होने की कभी कल्पना भी नहीं की होगी। वैसे इस मौके वारदात में नोवा के एक मेंबर क्रिस्टोफर हॉक्स इस घटना के दौरान उस शिप पर मौजूद थे, और उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान यह बताया था कि यह तेज आवाज़ किसी सबमरीन या फिर किसी विशालकाय समुद्री जीव द्वारा निकाली गई हो। वैसे कई सालों तक इस ब्लूप साउंड पर चर्चा चलती रही, मगर साल 2012 को न्यूजीलैंड के एक बीच में एक ब्लू व्हेल की नई प्रजाति के बारे में पता चला था, जिसके बाद उन सभी को समुद्र में कुछ अजीब से क्रिएचर होने का डर सताने लगा था। वैसे अभी तक द ब्लूप साउंड किसकी आवाज़ थी और ये क्या था, यह सभी आज भी एक बहुत ही बड़ा रहस्य बना हुआ है। और द ब्लूप साउंड के पीछे का राज कोई भी आज तक अच्छे से विस्तार रूप से बता बिल्कुल भी नहीं पाया और ना ही से खोज पाया। और इसी तरीके से हमारे समुद्र पे न जाने कितने ऐसे रहस्य दबे हुए हैं जिसके ऊपर प्रकाश डालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो यार बस आज के लिए बस इतना है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को हमारी ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, और आप सभी को भी ये वीडियो वाकई पसंद आई तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलो, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर एक से एक इंटरेस्टिंग वीडियो लाकर आप सभी को इंटरटेन करता रहता हूँ।